ओ माय गॉड, सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप सब बढ़िया होंगे। तो आज का लाइव देख सकते हो। हाँ, नींद खोल लो, तो नींद खोलो, जूम करो एडिटर, जूम करो इस पर। तो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप सब बढ़िया होंगे। तो आज हम कर रहे हैं फाइनली एक संडे राइड हमारे दोस्तों के साथ में। तो आज का जो लाइनअप है देख सकते हो, GT 650, निंजा 650, R15 और R1 और एक और चुप रहे और एक वो गरीब के MT। तो वही कहाँ जा रहे हैं हम लोग अभी? तेरी कांड। पोए खाने कितनी दूर? 140 किलोमीटर। एंड तक बने रहे इस वीडियो में, बहुत मजा आने वाला है आपको इस वीडियो में। और हमने हमारी गाड़ी में इंस्टॉल कर लिया है फुल सिस्टम मैक्रोपॉविक, और इसमें भी एग्जॉस्ट लग चुका है। तो बहुत मजा आने वाला है आज की राइड में। फटाफट से वो फ्यूल अप करवा ले, फिर चलते हैं। और मिर्ज़ापुर चालू करिए। माँ की आँख, अरे माँ की आँख। हाँ, ये नहीं लग रहे। तो गाइस, हम निकल चुके हैं सब लोग। मौसम काफ़ी अभी अच्छा हो रहा है, बट मुझे लगता है बहुत जल्दी धूप निकल जाएगी। अभी वही लगभग 7 बजे और हमारा प्लान था वही सुबह 5 बजे निकल जाएगा। भाई सुबह 5 बजे किसी ने फ़ोन उठाया ही नहीं मेरा। लगा के थक गया था भाई, सबको 10 कॉल मारे मैंने, उठाया ही नहीं। आगे आपको साउंड कैसा लग रहा है? हमारी R5 में जो एक्रोबॉविक लगा है, फुल सिस्टम लगा हुआ है ये। और जो बड़ा आता है R1 एग्जॉस्ट एक्रोबॉविक का, वो वाला लगवाया हमने। और इसमें फुल डिटेल वीडियो डालने वाला बहुत जल्द। तो फटाफट से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना मेरे। मैटर हो गए। मार खाएगा ये, मार खाएगा ये बच्चा, मार खाएगा नहीं, ये मार खाएगा। क्या हुआ? दे जोर से दे। क्या गिरा? अरे आपका झुमके गिर गए, भैया। कार गिरी क्यों जा रहे चूतिया?
भाई वो क्या कर रहा बंदा। छो बंदा क्या कर रहा हूँ, भूत की चाट रहा भाई लगता है। ढाकी चिक ढाक। वो तो कहा जिसने वो पहन रखी है राइडिंग जैकेट, वरना मैं आपको दिखाता उसके हिलते हुए कितने प्यारे लगते हैं। आज राइडिंग जैकेट पहन के आया, वरना क्या हिलते हैं उसको, धम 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 धम। तो गाइस अभी हम आ चुके हैं अपना हाईवे पे, और थोड़ी गाड़ी पे खींचते हैं। चलो रेस में से अभी देखो फिर आने में कितना चुल्ला भी आएगा। इनका जीतना ना मुमकिन है भाई, आगे ही नहीं आ पा रहे हैं। थोड़ा इनको मौका देते, अब क्या थोड़ा इनको मौका देंगे आगे आने का हम लोग, फिर देखते रिजल्ट। चलो चलो राइडर राइडर चलो। उरो निंजा, वाह वाह बच्चे तो पागल होते निंजा देख के, निंजा।
मागा और अच्छी बोलो कुछ तो करो उससे रुक जा Oh my God.